हेलो फ्रेंड्स अजय हियर वेलकम बैक टू अनदर फ्रेश एपिसोड बेटे जिते बड़े वर्षा होता है आम इंटरनेट पूरा स्लो हो जाए आप नोटिस करेंगे जिते बड़े वर्षा होता है नॉर्मल दिन में आम जमी इंटरनेट स्पीड चले वर्षा होगा समय से स्पीड चले ना जिते बड़े वर्षा होता है आम इंटरनेट स्पीड टी स्लो हो जाए बट वर्षा एमती कौन अच्छी आम इंटरनेट स्लो हो जाए तो आज वीडियो आम यू विषय जाना वीडियो भल लगे वीडियो को लाइक निश्चित रूप से करूँ एंड जदि आप वीडियो आज नुआ देखुं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने सहित बेल आइकन पर निश्चित रूप से क्लिक करूँ कारण मुझे सब बेले आपड़ी किसी मजेदार वीडियो नहीं आसी है। तो देखो वर्षार इंटरनेट स्लो होगा पछरे दुईटी कारण अच्छी फास्ट हूँ बहुत बेसिक बहुत कॉमन कारण जोटा कि हूँ वर्षार बहुत लोग इंटरनेट को यूज करते तो जिते बड़े वर्षा है लोक मैंने तो बाहर रहीपर ना सब लोग घर भर ही रही था एमती घर भर बस बस सब लोग बोर होता जहाँफल प्राय बहुत लोग वर्षार इंटरनेट को यूज करते वर्षार इंटरनेटर यूजर बढ़ी जाती जहाँफल आम इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर उपर लोड पड़ता है तो ओबियसली जेहेतु बहुत लोग इंटरनेट चलैले तो सही समय टिके इंटरनेट स्लो हो एंड सेकेंड कज हो सेकेंड कारण हूँ टिके साइंटिफिक कारण से फास्ट आमको जाना पड़ो जे आम मोबाइल इंटरनेट चले केमती तो आम मैंने जिते बड़े मोबाइल इंटरनेट चलई था तो आम घर पाखे नेटवर्क रू गोटे सिग्नाल आसी था यही सिग्नाल रेडियो वेव आकार में आम मोबाइल को आसी था तापर जाए आम मोबाइल इंटरनेट चले तो यही सिग्नालटी पवन में अति सहज आम मोबाइल पाखे पहुँची जाए पवन में ताको बाधा देवा कहीं ना तो बहुत इजिली आराम रे सिग्नाल आसी आम पाखे पहुँची जाए बट जिते बड़े वर्षा होता है तो जिते बड़े पवन में वर्षा जल मिसी जाए से सिग्नालटी सहजरे आम मोबाइल पाखक आसीपे ना बहुत स्लोली बहुत धीरे धीरे सिग्नालटी आम मोबाइल पाखक आसी था कारण ये सिग्नालटी खोला पवन में बहुत इजिली आम मोबाइल पाखक आसी पहुँची जाए बट जिते बड़े पवन में वर्षा जल मिसी जाए वर्षा सहित जोर में पवन होता है तो ये सिग्नाल को वर्षा जल और पवन बाधा दे था जहाँफल ये सिग्नालटी आम मोबाइल पाखे अति सहजरे आसी पहुँची पारे ना बहुत धीरे धीरे आसी पहुँची था जहाँफल वर्षा होगा समय आम इंटरनेट पूरा स्लो हो जाए। तो फ्रेंड्स आई होप कि वीडियो आपको निश्चित रूप से भल लगी जब वीडियो भल लगी प्लीज वीडियो को लाइक निश्चित रूप से करूँ पुणी देखा नेक्स्ट कौन सा इंटरेस्टिंग वीडियो टिल देन टेक केयर बाय बाय।